गुड मॉर्निंग बच्चों। अब आपको साउंड ऑफ वॉवल ओ की क्या साउंड निकलती है इंग्लिश वर्ड्स में उसे पढ़ाएंगे। आप देखते जाइए और बोलते जाइए। DOG डॉग, DOG डॉग। FOX फॉक्स, FOX फॉक्स। ROD रॉड, ROD रॉड। रॉड कोई सरिया टाइप। TOP टॉप, TOP टॉप। COT कॉट, COT कॉट। जितने भी ओ की साउंड आ रही सबको ओ करके बोला जा रहा है इनमें। TOY टॉय, TOY टॉय। LOC के लॉक, LOC के लॉक। ROSE रोज, ROSE रोज। अब देखिए POT पॉट, POT पॉट। HOT हॉट, HOT हॉट। DOT डॉट, DOT डॉट। NOT नॉट, NOT नॉट। नेक्स्ट लाइन COD कॉड, COD कॉड। ROD रॉड, ROD रॉड। POD पॉड, POD पॉड। NOD नॉड, NOD नॉड। नेक्स्ट लाइन देखते हैं। LOG लॉग, LOG लॉग। FOG फॉग, FOG फॉग। JOG जॉग, JOG जॉग। FROG फ्रॉग, FROG फ्रॉग। SOP सॉप, SOP सॉप। MOP मॉप, MOP मॉप। COP कॉप, COP कॉप। HOP हॉप, HOP हॉप। नेक्स्ट लाइन ROC के रॉक, ROC के रॉक। COC के कॉक, COC के कॉक। MOC के मॉक, MOC के मॉक। KNOC के नॉक, KNOC के नॉक। इनकी आप दोबारा से प्रैक्टिस कीजिए, कॉपी पर लिखिए और स्पेलिंग्स को याद कीजिए। आसानी से याद हो जाएगी आपको।